मौसम बदल रहा है, ऐसे में आमतौर पर हमें सर्दी, खांसी, जुकाम लगा रहता है। अगर खांसी ज्यादा आती है तो हम रात को सो भी नहीं पाते। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए हम लाए हैं रोसेट ऑर्गेनिक्स द नेचुरल वाइब्स कफ एड कफ सिरप। इसमें कोई हार्मफुल केमिकल नहीं है। कोई भी उम्र के हों, आप इसे यूज कर सकते हैं। ये शहद के गुणों से भरपूर है, जो कि कफ नाशक होता है। 13 जड़ी बूटियों से मिलकर तैयार किया गया है। 100% आयुर्वेदिक है। इसमें हनी, तुलसी, मुलेठी आदि के गुण भी मौजूद हैं, जो कि कफ को खत्म कर हमें खांसी से राहत देते हैं। तो आज ही ट्राई कीजिए रोसेट ऑर्गेनिक्स द नेचुरल वाइब्स कफ एड और दीजिए अपने परिवार को बेहतरीन सुरक्षा। डोज अगर आप बच्चे को दे रहे हैं तो आधे से 1 चम्मच और वयस्क को दे रहे हैं तो 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार दे सकते हैं।